हाय गाइस, तो मैं बैंगलोर में जॉब करती हूँ और मेरे एक फ्रेंड के घर में आंटी ने मुझे ये रेसिपी खिलाया। मैंने सोचा क्या ही होगा, नॉर्मल राइस है, फ्राइड राइस जैसा, बट इट वाज सोल सेटिस्फाइंग गाइस, डू ट्राई इट। तो इसके लिए आपको लेना है सूखी मिर्च, थोड़ी सी मेथी, थोड़ी सी उड़द दाल, थोड़ी सी चना दाल एंड मैंने डाला कोकोनट ड्राई वाला, आप नॉर्मल भी डाल सकते हैं। फिर है जीरा, तीन काली मिर्च, एक इलायची और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल के इसको ड्राई रोस्ट करना है। ड्राई रोस्ट अच्छे से कीजिए, जब स्मेल आए उसको पीस लीजिए। अभी ऑयल में लेके लिया है हींग, डाला है मस्टर्ड एंड अनियन और चिली को अच्छे से फ्राई करने के बाद जो छोटे वाला बैंगन है ना वो लेना है, 2 ले लिया मैंने, ये एक इंसान के हिसाब से। इसको अच्छे से फ्राई करके जब बैंगन गल जाए उसमें राइस डालना है और वो मसाला। एंड दिस इज़ मेन पार्ट, घी 1 चम्मच ज़रूर ऐड करना। ऑनेस्टली धनिया देके, it was amazing. Do try it and let me know. Bye.